हेलो फ्रेंड, जितने भी हमारे एलपी के छात्र हैं उसमें से कई को पेमेंट का इशू आ रहा है। जो 18 तारीख को पेमेंट कर रहे हैं, फॉर्म भर रहे हैं, उनको 19 तारीख को लास्ट डेट है। तो उसमें पेमेंट का इशू जो हो रहा है तो उससे घबराना नहीं है। आपको दिखा दें यहाँ पे पेमेंट स्टेटस जो दिखाएगा तो प्रोसेस पेंडिंग दिखाएगा, पेमेंट पे प्रोसेसिंग, और पेमेंट करने का ऑप्शन ऐड हो गया है पेनो का। तो आपको करना क्या है, सिंपली से 10 मिनट के बाद वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई पे तो वहाँ पे आपको दिखाएगा जो प्रोसेस में है पेमेंट। फिर आपको कुछ देर इंतज़ार करने के बाद वेरीफाई पे क्लिक करके फिर से आपका पेमेंट हो जाएगा। इससे आपको घबराना नहीं है। थैंक यू।